तो आज आया है अपने पास करो डिस्प्ले वाला V29E। ग्लास टूटा हुआ था जो हमने अलग कर लिया, और अभी आप देखोगे तो हम इसको, ये है हमारा टूटा हुआ ग्लास जो अलग हो गया है। और उसके बाद डिस्प्ले को फ्रेम से अलग करके चेक किया, बिल्कुल ओके। नए ग्लास के ऊपर फिक्स करने के बाद हमारी तूफानी मशीन के अंदर प्रेसिंग के लिए रख दिया। और प्रेसिंग देखो, बड़ी शानदार प्रेसिंग के बाद अभी इसको रखेंगे बबल रिमूवर में। और बबल रिमूवर से निकालने के बाद फिनिशिंग देखेंगे कि कैसी आई। फ़ोन को कर दिया है पैक बिल्कुल ओरिजिनल की तरह, और ये देखो बिल्कुल नए जैसी फिनिशिंग के साथ। अगर ऐसा कोई भी काम हो तो संपर्क करें।